जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, आज मैं एक आंटी जी का सत्संग शेयर करने जा रही हूँ और इस सत्संग में वो बताएंगी कि गुरुजी ने उन्हें कैसे ब्लेस करा। ये एक डिवाइन सत्संग होने वाला है, तो आप अंत तक बने रहे। अगर कोई सत्संग करते हुए भूल चूक हो जाए तो गुरुजी और संगत जी हमें माफ कीजिएगा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, ये मेरा शुक्राना सत्संग है। मैं गुरु जी के मंत्र जाप से सत्संग शुरू करती हूँ। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, मेरी नई गुरु जी की छोटी बेटी इस साल 10th क्लास के पेपर देकर 11th क्लास में आई है और पिछले साल वो 10th क्लास की जब पढ़ाई कर रही थी संगत जी, तो वो मैथ्स और साइंस से बहुत घबराती थी। वो इतनी घबराहट हो जाती थी कि वो 10th को यहाँ तक कि जो मैथ्स था उस 10th क्लास का, प्लस माइनस में, मल्टीप्लिकेशन में इतनी गलती करती थी कि वो ऐसा लगता था कि पता नहीं कैसे कर पाएगी। और मैंने उसकी घर पे ही ट्यूशन लगा रखे थी। एक ट्यूटर है जो घर पे ही पढ़ाने आता था, जिसकी मदर ने गुरुजी की बड़ी बेटी को पढ़ाया था और बेटे ने छोटे बेटे को। वो ट्यूटर क्या था संगत जी, वो पढ़ाता कम था, किलसता ज्यादा था। तुम फेल हो जाओगी, तुम्हें प्लस माइनस नहीं आता, तुम्हें थर्ड फोर्थ में होना चाहिए, ना साइंस लर्न कर पाती हो ना कुछ कर पाती हो। और संगत जी, वो मेहनत बहुत करती थी, यहाँ तक कि वो सो भी नहीं पाती थी, खाने पीने की उसे सुध नहीं रहती। मैं उसका पूरा ध्यान रखती थी। उस मैं बार बार उसे कहती थी, बेटा थोड़ा आराम कर लो, ये खा लो, फिर जग जाना, फिर पढ़ लेना। मैं उसका पूरा ख्याल करती थी। और संगत जी, वो ट्यूटर इतना बदतमीज था ना कि उसको सारे दिन वो ऐसे ही खुद तो किलसता था, उसको वो रुलाता था और किलसाता था। तो मैं जब बहुत ज्यादा दुखी हो जाती थी, तो मैं गुरुजी के पास जाकर कहती थी, गुरुजी आप देख रहे हैं ना, ये कैसे इसको रुला रहा और कैसे इसको फेल फेल कह रहा है। मगर मेरी भी उसको पढ़ाना मजबूरी थी, क्योंकि साल का एंड था और कोई ट्यूटर मिल नहीं रहा था। तो मेरे पास जब मैंने गुरुजी से शिकायत करी उस ट्यूटर की, तो मेरे पास क्या मैसेज आता है, तो चिंता ना कर, ये बहुत अच्छे नंबरों से पास होगी, शुक्राना गुरुजी। तो एक दिन जब वो उसको बहुत लड़ रहा था और बहुत किलसा रहा था, तो मैं चुप हो गई। फिर मैंने ऐसा कहा गुरुजी से, गुरुजी इसको आप ही ठीक करो। मगर वो तो दिमाग खराब था ना, तो वो नहीं ठीक हुआ। तो एक दिन मैं उसको लड़ पड़ी। मैंने कहा, आप इसको कैसे बोलते हो, वो सारे दिन रोती है, वो मेहनत कर भी रही है, आप लड़ते रहते हो। तो इस बात पे संगत जी वो उठकर भाग गया। तो इतने में मेरे अंकल जी आए काम पे से, तो कहने लगे, क्या हुआ, ये क्यों रो रही है। मैंने कहा, वो बहुत, जो इसका ट्यूटर है बहुत इसको लड़ता है, किलसाता है, और वो उठ के भाग गया। कहने लगे, ऐसे कैसे भाग गया। मैंने कहा, आपको मैंने बताया नहीं, वो बहुत लड़ता है। तो मैंने अपनी अपनी नहीं, गुरुजी की बड़ी बेटी से कहा, जो कि एमए, बीए फाइनल के पेपर देके जो एमए में आई है, कि मैंने कहा तू इसको पढ़ा देना। मगर वो भी जॉब करती है, वो शाम को आती है। वो कहने लगी, मम्मा मैं इसको 1 या 2 घंटे दे पाऊंगी। मैं कहा कोई बात नहीं। जब मेरे अंकल जी ने उसके ट्यूटर से बात करी, तुम एकदम ऐसे कैसे भाग गए बिगड़ बताए, तो तुम ऐसे कैसे जा सकते हो, और साल का लास्ट महीना चल रहा है, अब हमें कोई ट्यूटर भी मिलेगा, अगले महीने बोर्ड के एग्जाम आने वाले हैं। तो वो उनकी बात मानकर उसको पढ़ाने आ गया और कहने लगा, मैं मैथ्स और साइंस ही पढ़ा पाऊंगा। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, तुम यही पढ़ा दो। तो संगत जी, वो पढ़ा भी रहा था एग्जाम में भी, मगर बार बार उसका तो वही था ना, मैं तुम फेल हो जाओगी, उसने यही डायलॉग पकड़ रखा था अपना। और मैं अब पढ़ाने नहीं आऊंगा, ना मुझे फोन करना, ना वो कुछ करना। तो बस मैं उससे बोलती नहीं थी, वो पढ़ा ही रहा था। मैं गुरुजी को कहती रहती थी, गुरुजी आप ही देखो देखो कैसे बोले जा रहा है। तो मुझे इस बात की चिंता नहीं थी, क्योंकि गुरुजी हमारे साथ हैं, हमारे अंग संग हैं। तो संगत जी, अभी पिछले हफ्ते ही 10th क्लास का रिजल्ट आया है।
मैं आपको क्या बताऊं, जिस दिन इसका सुबह रिजल्ट आना था, जैसे 12th का आया उसके 1 घंटे बाद उन्होंने कहा कि अब 10th का भी आना है। तो मुझे और इसको बहुत घबराहट हुई, क्योंकि हम दोनों ही घर पे थे। तो मैं कहा बेटा कुछ नहीं होगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, गुरुजी हमारे साथ हैं। तो इसने अब मैं गुरुजी की बड़ी बेटी को रोल नंबर भेजा कि दीदी आप चेक करके भेज दो रिजल्ट। और ये रोने लगी इसके घबराहट के मारे। अब माँ तो मैं भी हूँ, तो मेरे भी यहाँ के मैंने आंसू आ गए जब इसका रिजल्ट गुरुजी की बड़ी बेटी ने भेजा। तो संगत जी, मैं आपको क्या बताऊं, ये इतने अच्छे नंबरों से पास थी कि इसको देख के मेरे भी आंखों में खूब आंसू आ गए। और मैंने गुरुजी का लख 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 शुक्राना करा। गुरुजी, हम दोनों ने मिलके और इसके पापा को भी बताया कि आपके गुरुजी की बेटी बहुत अच्छा नंबर से पास हुई। तो उन्होंने भी गुरुजी का बहुत लख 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 शुक्राना करा। तो संगत जी, ऐसे हैं हमारे गुरुजी, हमारे संग अंग संग सब रहते हैं। उन्हें पता है कि हम कैसे हैं, चाहे सामने वाला कैसा भी हो, मगर हमारे साथ हमारे गुरुजी है तो कभी भी गलत नहीं हो सकता। जैसे गुरुजी ने अपनी छोटी बेटी का साथ दिया, ऐसे गुरुजी सब बच्चों के अंग संग साई बने, सर्वत का भला करें। नानक नाम चढ़ती कला, तेरे बहाने सर्वत का भला। संगत जी, गुरुजी महाराज, मुझे से सत्संग करते समय कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ करना, और मैं इस सत्संग को यहीं विराम देती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। शुक्राना गुरुजी।